Good morning, guys. 2nd of April and 5:15 a.m. It's time to start another ride to the hills. And this time we are going somewhere in Himachal because that is the only place that does not require the RT-PCR COVID report at this point of time. So heading out to Phagu today, which is about 450 kilometers from Noida. And I'll take a call from there. I have plans of going beyond Phagu. So let's see how things go. So we are all set, 5:30 a.m. First ignition. And I'll definitely keep in mind to be in the super view mode. I've got that feedback in the last videos. I'll be taking the Eastern Peripheral Expressway. We are on the Eastern Peripheral Expressway. And a beautiful morning coming alive. This is a 80 kilometer stretch. 80-85 kilometer stretch, and I can see the preview in my GoPro. I can't stop laughing. I mean, this view in the morning is so amazing. So happy to ride at this time of the day, man. Cruising along. I'll be doing the first 100 kilometers like this, just easy, sitting and enjoying the morning, absorbing this beautiful view. And the Blanca just looks stunning. Look at it. White tank, shining white tank, and the blue sky is in front of you. I have a couple of mates who are riding in front of me. These guys started at 4 a.m. in the morning and I started at 5:30, so they are about one and a half hours in front of me. One of the guy is on a Versys 650 and the other one is on a Bullet. Both the bikes are with Pillion and I am, of course, riding the Blanca solo. I've ridden almost like 70 kilometers, about 20 kilometers more to go before I finish the Eastern Peripheral Expressway. So far, everything is going awesome. To my surprise, I'm feeling a little cold. Why cold? Because the new Baha S4 pants that I'm wearing are super ventilated. I mean, this is just made for Indian summers. That is how Blanca is looking. Totally loaded up with the two Rhinox saddlebags. Not too much luggage this time in these saddlebags because it's just a 4-day trip to the max. That's the top box with some sort of, but almost all the electronics, the laptop, drone, Insta360, and I mean, everything that I've got. That's a beautiful sunrise that you can see, and this is the Blanca for you. Awesome scenery. This sort of start to the day really makes your Friday good. 81 kilometers done. And crossing this toll of the EPE, Eastern Peripheral Expressway, I think just about maybe 5-7 kilometers more before we hit the highway, Chandigarh Highway. Chalo yaar, kya ho raha hai, kya ho raha hai, party to nahi ho rahi hai is samay. ट्रैफिक में फंस के ये जो रोड बनाते हैं ना यार बीच में, ये वाली जो सरफेस है, मुझे समझ नहीं आती क्यों बनती है ये सरफेस, क्यों बनाते हैं यार, इतनी रिस्की है टू व्हीलर्स के लिए. व्हाई? इसके अंदर आप जाते हो तो ऐसा लगता है यू आर काइंड ऑफ स्टक इन वन पर्टिकुलर ग्रूव एंड यू आर नॉट एबल टू गेट आउट ऑफ इट. गाड़ी वालों के लिए तो ठीक है भाई, चार पहियों पे हो कोई इशू नहीं है, हमारे लिए इशू पड़ जाता है ये. DPS पानीपत के सामने. I'll ride about 60-70 kilometers more, hopefully cross Karnal and then take a break where I'll have some breakfast, क्योंकि 5:30 से सुबह से निकला हुआ हूँ, कुछ खाया नहीं है. एंड सोलो राइड कर रहा हूँ तो अपनी पेस पे चल रहा है, मज़े करते हुए वीडियो बनाते हुए ये थोड़ी सी फ्रीडम मिलती है. ज़्यादा लोगों के साथ होता हूँ तो काइंड ऑफ सोचना पड़ता है कि अब ब्रेक लेना है, सबके हिसाब से ब्रेक लेना है नहीं लेना. सो मेजर स्पीड पकड़ लिया है हमने, आप फोकस के साथ चलाना है. अंबाला इज अबाउट 100 किलोमीटर्स फ्रॉम हेयर, तो भगाते हैं बाइक. रोड सटैक है, एकदम सटैक. प्रतीक एंड हिज फ्रेंड्स आर एट निक बेकर्स जस्ट बिफोर जीरकपुर एंड आई एम ऑलमोस्ट लाइक 110 किलोमीटर्स बिहाइंड. अरे ट्रायंफ वाले भाई साहब रॉकेट चला रहे हैं, रॉकेट के थंडरबर्ड. आई थिंक ये थंडरबर्ड है, पुरानी वाली थंडरबर्ड LT.
एंड कोमिने की जैकेट, क्या बात है. किसी से भी मिलो और एक थम्स अप दे दो, यही है कल्चर मैन. दैट्स ब्लैंका फॉर यू. दोनों डिजायर्स के बीच में से निकलने की बड़ी डिजायर हो रही है, बट ये मेरे को ना जगह नहीं दे रहे हैं डिजायर वाले. थोड़ी जगह दे दो डिजायर्स. डिजायर्स तुम्हारे बीच में से डिजायर हो रही है निकलने की. टाइम वेस्ट कर रहे हैं साले रोड पे साथ साथ चला के. मारुति का रोड जो चल रहा है क्या यहाँ पे? सो ये आ गया डाइवर्जन. यहाँ से इस फोर्क से राइट जाएंगे तो मनाली का रास्ता है, लेफ्ट जाएंगे तो शिमला जाएंगे. और ये लेफ्ट लेते ही मुझे पता है कि यहीं पे कहीं पे अपनी फेवरेट वर्का खीर आने वाली है. तो पेट पूजा का टाइम फाइनली आ गया है. आफ्टर 257 किलोमीटर्स आई टेक द फर्स्ट प्रॉपर ब्रेक. प्रॉपर ब्रेक एज इन पानी वानी तो यार हाइड्रेशन पैक से चल ही रहा था. बीच में एक जगह ब्लॉक करने के लिए थोड़ा सा रुका था, एक जगह नेचर्स कॉल के लिए रुका था. जिंदगी की यही रीत है, राइड करने के बाद ही नसीब में मीठी खीर है. ऐसी वैसी नहीं, वो भी वर्का की. तो आइए वर्का की खीर खाइए. ठंडी है, चम्मच भी दे. थैंक यू. ओहो, यही तो खाने आए थे हम. बहुत ही बढ़िया 20 रुपए की खीर यार. मतलब मैं तो इस हाईवे पे स्पेशली इसलिए आता हूँ कि चंडीगढ़ हाईवे पे आओ और ऐसी खीर खाने को मिले. सो बहुत ही ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल हो रहा है पूरा का पूरा ट्रिप. सो प्लान ना 3-4 बार चेंज हो चुका है. इनिशियली अभी हमारा प्लान फागू जाने का था, सब लोगों का वर्सेस के 4-5 ओनर्स के साथ फागू जा रहे थे. दो तीन लोगों ने ड्रॉप आउट कर दिया, मैं और प्रतीक बचे. प्रतीक ने सुबह 4 बजे का स्टार्ट किया हुआ है, मैं 5:30-6 बजे का स्टार्ट किया हुआ है. तो हम लोग वैसे ही नहीं अभी तक मिल पाए एंड वो मेरे से काफ़ी आगे है. अब जेसन का फ़ोन आया दैट ही इज़ इंटेंडिंग टू कम, क्योंकि उसका जो कोविड टेस्ट था वो नेगेटिव आया है. सो ही इज़ ओके टू ट्रैवल एंड ही इज़ सेइंग कि मनाली चलते हैं. आई कैन टेक अ यू टर्न फ्रॉम हेयर, जस्ट गो बैक अबाउट 2-3 किलोमीटर्स एंड गो टूवर्ड्स मनाली. इफ़ आई गो टू मनाली फ्रॉम हेयर इट विल टेक मी अराउंड 9 आवर्स एंड आई शुड रीच मनाली बाय से 7 PM. वो अभी स्टार्ट करेगा नोएडा से, तो आई थिंक ही शुड बी देयर इन मनाली बाय 11 और मैक्सिमम midnight. तो नॉर्मली हम लोग इस साइड आते ही नहीं है मनाली जाने के लिए, बट इस बार मैं कुछ नए रास्ते से जाने की कोशिश कर रहा हूँ. एटलीस्ट मेरे लिए नया है ये. फर्स्ट टाइम टेकिंग दिस कट, दिस लेफ्ट टर्न. सीधा रास्ता इज गोइंग टू शिमला एंड दिस वन इज गोइंग वाया बद्दी एंड विल बी कनेक्टिंग मी टू द मनाली हाईवे. आई थिंक टिल नाउ दिस वॉज मच बेटर देन द यूजुअल रूट दैट आई यूज्ड टू टेक. सो यही रास्ता अब 34-33 किलोमीटर्स तक लेना है बद्दी के थ्रू होते हुए. आई थिंक ये सीधे हमें मनाली की चढ़ाई पे जहाँ से स्टार्ट होती है ना उसी पॉइंट पे ले जाएगा. स्वारघाट इज़ अबाउट लाइक 10-11 किलोमीटर्स फ्रॉम हियर, बट पहाड़ चालू हो चुके हैं. पीछे का व्यू देखो आप, ये रही हमारी टाइगर. धूप है बट इतनी ज़्यादा भी चुभ नहीं रही है. राइडिंग गियर पहनने के बाद भी आई एम नॉट फीलिंग दैट वार्म. फाइन, इट्स मैनेजेबल यार, इतनी गर्मी तो होती है. और अभी बस एक ब्रेक लिया है इसमें, पार्ले जी लिया थोड़ा सा, और पार्ले जी के साथ एक पानी की बॉटल. बस पानी की बॉटल और पार्ले जी, मिनिमम खा के काम चलाने का प्लान है आज का, क्योंकि अभी अराउंड 170-180 किलोमीटर्स तो मिनिमम रहता है. सो जितना कम खाओगे उतनी कम नींद आएगी, यही मेरा फॉर्मूला है. बस आगे जाके देखते हैं, कुछ कहीं पे लिक्विड डाइट लेने की कोशिश करेंगे. गन्ने का जूस मिल जाए, ऑरेंज जूस मिल जाए, कुछ भी ऐसा मिल जाए जिससे पेट एकदम ब्लोट ना हो, बस थोड़ी सी रिफ्रेशिंग लगता रहा, थोड़ा थोड़ा रिफ्रेशिंग लगता रहा. चलो थोड़ा सा एक ब्रेक हो चुका है अपना, आगे बढ़ते हैं. स्वारघाट 10-12 किलोमीटर है, वो करते हैं आगे से. अभी 115 किलोमीटर्स हमारा टारगेट है, 115 किलोमीटर्स टू मंडी. मंडी के बाद एक न्यू रोड लेना है तो उसकी एक अलग एक्साइटमेंट होगी आई थिंक. बिकॉज यार ये ना सारे बहाने ढूंढ रहा हूँ मैं, थोड़े थोड़े छोटे छोटे बहाने ढूंढ रहा हूँ मनाली का रास्ता इंटरेस्टिंग बनाने के लिए. उन लोगों के लिए जो साल में मे बी एक बार आते हैं, मनाली इज़ ऑलवेज एक्साइटिंग, बट यहाँ पे साल में 3-3, 4-4 चक्कर लगते हैं तो मेरे लिए तो बोरिंग हो जाता है.
ये ऐसी रोड है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन से चलाना पड़ता है यार, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा टफ सेक्शन हो पहाड़ों का तो सभी लोग धीरे चलाते हैं, बट इधर क्या है कि यू हैव दैट बिग डिस्टेंस इन माइंड इन फ्रंट ऑफ यू कि मनाली यहाँ से 200 किलोमीटर दूर है और पता है कि आगे वाला रास्ता कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है. यू काइंड ऑफ ट्राई एंड राइड हार्ड हेयर बट विद अ लॉट ऑफ कॉशन. हमेशा स्पेस अच्छी खासी रखो ऑनवर्ड व्हीकल और अपने बीच में, इससे कोई पंगा ना हो यार. लास्ट मिनट वो एडजस्टमेंट जो राइट लेफ्ट करना पड़ता है ना, दैट कैन बी वेरी ट्रिकी ऑन हिल्स. सो सीन ये है कि इस ट्रिप पे ना गंद नहीं खाना बिल्कुल भी. ट्राई एंड ईट एज मच क्लीन एज पॉसिबल. सुबह से डाइट मेंटेन करिए, एज सच कुछ ब्लोट करने वाला नहीं खाया है. तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं. अमन फ्रूट चाट कॉर्नर आ गया अपना, और गन्ने का जूस आ गया, और नारियल पानी आ गया. तो किससे शुरुआत की जाए दोस्तों? सो मंडी इज़ अबाउट 66 किलोमीटर्स फ्रॉम हेयर, शुड टेक अबाउट 2 आवर्स. एज आई वॉज सेइंग, लंच बहुत ज़्यादा हैवी नहीं करना था, बट स्टिल आई हैड 2 ग्लासेज ऑफ शुगर केन जूस, 1 फ्रूट बॉल एंड अ ह्यूज पराठा दैट दिस आंटी मेड हु हैज़ अ स्टॉल राइट बिहाइंड मी. पेट उम्मीद से ज़्यादा भर चुका है, नींद ना आए, बट 66 किलोमीटर्स ही गैस 2 घंटे में किस तरह से करते हैं. नया रूट है तो उसकी एक्साइटमेंट अलग है, पराशर लेक और IIT मंडी वाली साइड से जाने का. बिलासपुर के ट्रैफिक से निकलते हैं जल्दी से. मेरा दिल कहता है एक रेस ट्रैक आने वाली है, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि एक ऐसी रोड आने वाली है जिस पे चला के बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है. भगवान करे वो बात मेरी सच हो जाए. इट इज़ टाइम. ऐसा हाईवे मिल जाता मनाली तक तो हम 2 घंटे में पहुंच जाते, बट यहाँ 5 घंटे दिखा रहा है यहाँ से भी. गो ब्लैंका गो. अरे कौवे भाई तू उड़ सकता है, सामने से इतने नीचे वाली ट्रेजेक्ट्री लेके क्यों उड़ रहा है, पता लगे बाइक से ही हिट हो जाते ना. एक सुंदर से नगर में हमने एंट्री मार ली है, सुंदर नगर में. अभी पूरा मार्केट एरिया क्रॉस कर रहे हैं और उसके बाद फिर एक गंदा पैच आएगा रोड का, जहाँ पता नहीं यार, आई थिंक पिछले 4-5 साल से तो कंस्ट्रक्शन चल ही रही है जब से मैं देख रहा हूँ. अरे बनाते रहो रोड यार, मैं तो कह रहा हूँ 10 साल और बना रोड. 2017 से तो देख ही रहा हूँ, 4 साल हो गए तुमसे ये रोड नहीं बन रहा, और बनाओ रोड, खोदो फाड़ो चीर फाड़ मचा दो, रोड ही बनाते रहो सुंदर नगर की. अरे निकालने दे चाचे. तो सीन ये है कि अभी हम मंडी क्रॉस कर रहे हैं और मंडी से IIT मंडी वाला रास्ता लेना है, जो मैंने कभी पहले लिया नहीं. तो इधर उधर लोगों से पूछा है, पता लगा है कि पंडोर डैम वाले ब्रिज तक नहीं जाना, उससे पहले यहीं पे ही एक ब्रिज आ जाएगा. आई हैव टू टेक अ लेफ्ट फ्रॉम देयर. सो ये लिखा है वे टू IIT मंडी. ओके लेफ्ट लिया हमने. सो मंडी क्रॉस कर लिया है, बाकी मनाली आते आते बैंड तो थोड़ा सा बचता ही है यार, मेरा तो बचता है पर्सनली. मतलब मैं इस चीज़ में झूठ नहीं बोलता, क्योंकि रोड्स पहाड़ों की ना ऑलमोस्ट सारी ही ख़राब हैं. बीच में मुश्किल से 25-30 किलोमीटर का स्ट्रेच ऐसा होगा जो ठीक होगा. 270 किलोमीटर्स के पहाड़ हैं, उसमें से अराउंड मैं इजीली कह सकता हूँ अराउंड 240 किलोमीटर्स खराब ही है. पैच वर्क है, ऊपर नीचे है, मतलब आपको कहीं मोमेंटम बहुत अच्छा बनता नहीं है, और ओवरटेकिंग इतनी ज़्यादा है कि आपको बहुत ध्यान से चलाना पड़ता है. यहाँ से ये व्यू है नीचे,
पहाड़ों वाली फील आ रही है, बढ़िया। यहाँ पे अच्छी खासी ठंडक भी है मंडी में, और यहाँ पे रात को सर्दी होती होगी, तो आई एम प्रीटी श्योर मनाली में भी अच्छी खासा मौसम होगा, इन्जॉयबल होगा। कीड़े हमने आज काफ़ी मारे हैं, ये देखिए हैंड गार्ड्स कितने सारे कीड़े मारते हैं। विंडस्क्रीन भी गंदी हो चुकी है, और ये वाला हैंड गार्ड भी देखो अच्छा खासा गंदा हुआ है। काफ़ी सारे कीड़ों का हमने सत्यानाश किया है आज। और ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, कुछ फंक्शन है रिलीजियस? ओके, ऐसा मुझे बताया गया है कि ये वाला रूट ज़्यादा सीनिक है। वो वाला तो कई बार देख लिया, पंडोर डैम वाला, और ट्रैफिक डेफिनेटली काफ़ी कम है इस रूट पे, बट एंड सुंदर भी है यार ये रास्ता। स्ट्रेस फ्री होता है तो रास्ता अपने आप सुंदर लगता है। अगर इतना ज़्यादा ट्रैफिक हो, कंस्ट्रक्शन हो, तो कोई भी रास्ता सुंदर लग कह सकता है यार। काफ़ी अच्छी एलिवेशन पे जा रहा है ये रूट, वाह ब्यूटीफुल। क्या हाल है भैया, ये कौन सी जगह कहलाती है? टिंडी। अच्छा अच्छा, IIT आ जाएगा। सो कैसे लगे आप लोगों को ड्रोन शॉट्स? इतना बढ़िया व्यू था यार यहाँ का। हर जगह बर्फ़ तो नहीं दिखती, बट जो प्योरिटी है इस जगह की अभी मेंटेन्ड है, क्योंकि जैसा मैं भैया के साथ डिस्कस कर रहा था, ये जो मिले मुझे यहाँ पे गोपाल, ये रास्ता अभी टूरिस्ट को बहुत ज़्यादा पता नहीं है, धीरे धीरे पता लगेगा। आई होप उससे पहले पंडो वाला रास्ता बन जाए यार, क्योंकि अगर इस रास्ते पर जैम लगना शुरू हो गए तो देख रहे हो आप इस रास्ते की विड्थ इतनी है नहीं, मनाली आना मुश्किल पड़ जाएगा। So guys, 7:15 PM and I've reached a stunning location. There is this beautiful roadside dhaba where the tiger is parked, and I just had a double egg omelette and 2 cups of tea. Took some shots of that view. If you can see that orange tinge in the background, that looked stunning and provided a great background for some good pictures with the motorcycle. So Kullu is about 50 kilometers from here. It will take about 1.5 hours at least. It's getting dark, and since it's getting dark, I think I'll be concentrating more on riding the bike rather than taking pictures and making a video, because you see all these twisties. So better focus on riding the bike and reaching Kullu. So mazak mein bahut sari photos aur videos banane ke chakkar mein raat kar di Manali pahunchte. Bahut hi maze se aa rahe hain, bahut hi maze se. Jo IIT Mandi wala rasta tha, bahut hi amazing aur scenic rasta tha. सनसेट्स बहुत ही बढ़िया दिखते हैं यहाँ पे, ऑरेंज स्काई, दिल खुश हो गया देख के। 30 किलोमीटर्स रह गए हैं मनाली पहुँचने में, 35 आई थिंक, और हम फाइनल स्ट्रेच पे हैं मनाली के। आ गए हैं हम मनाली फाइनली, और होटल यहाँ से अबाउट 3-4 किलोमीटर दूर है। सो आते ही मैंने सबसे पहले खाना खा लिया, वीडियो बनाने का ना उसका कोई हिम्मत नहीं थी, दाल और नान खा लिया। अब खाएंगे मीठा कुछ, उसके लिए हमने दुकान देख ली है, इसलिए मैं बाइक को घुमा के ले आया हूँ सीधे ही वहीं पे जहाँ पे मीठा खाना है। हैरियर एंड टाइगर, द कॉम्बो इज बैक अगेन, जस्ट गोइंग टू द होटल नाउ। वी स्पेंट अ गुड, सो 3 घंटे से हम लोग मेन मनाली मार्केट में, वी वर काइंड ऑफ हैविंग फन। पहले मैंने डिनर किया, फिर जेसन और शालिनी आ रहे थे तो उनका वेट किया, और उसके बाद उन लोगों ने डिनर किया, फिर हमने थोड़े से स्वीट्स वगैरह खाई, तो जस्ट चिल आउट कर रहे थे, क्योंकि पूरे दिन से मैं भी राइड कर रहा था, वो लोग भी ड्राइव ही कर रहे थे। आई डिडंट गेट अ रूम इन द सेम होटल एज दोज गाइस, सो आई टुक अ होटल विच इज़ नियर बाय टू देयर होटल, एंड डिसेंट रूम विद अ बालकनी। आई शो यू द व्यू इन द मॉर्निंग, येट टू टेक ऑफ माई राइडिंग पैंट। इसको उतारने का ना, राइडिंग पैंट उतारने का दिल नहीं करता,
थकान हो रही है इस समय, तो ऐसा दिल नहीं कर रहा कि राइडिंग पैंट को उतारा जाए, क्योंकि ये शूज़ उतारने के लिए पहले मेहनत करो। लॉन्ग बूट्स पहनने चाहिए, बिल्कुल पहनने चाहिए जी, बट इनको उतारने के लिए हिम्मत भी होनी चाहिए आफ्टर अ लॉन्ग डे ऑफ राइडिंग।